आप सभी को मेरा प्रणाम। मित्रों, आज हम एक और औषधीय पौधे की चर्चा करेंगे। काकजंगा कहते हैं। मित्रों, इसका जो कांड आप देख रहे हैं, इसमें आप देखेंगे कि जिस प्रकार से कौवे की जांघ होती है, इसी प्रकार से इसकी बनावट है। इसमें आप एंगल्स के साथ, जैसे कि हेक्सागोनल होता है, इसी तरह से बने हुए इसके ये कांड आप देख रहे हैं इसका, और इसके एंड्स पे स्वेलिंग भी है। ऐसा लगता है कि जैसे कौवे की जांघ होती है। काकजंगा कहते हैं, लेकिन काकजंगा के नाम से कन्फ्यूजन हो जाता है। कई प्लांट को भी इसी प्रकार से बनावट होती है, तो अलग अलग लोग काकजंगा कहते हैं अलग अलग प्लांट को। कन्फ्यूज़न ना हो, इसीलिए साइंटिफिक नेम का पता होना बहुत ज़रूरी होता है। साइंटिफिकली हम लोग पेरिस्ट्रोफी बाइकेलिकुलेटा इसको कहते हैं, और डाइक्लीटेरा पेनिकुलेटा भी इसको कहते हैं। उत्तर प्रदेश में कुछ लोग इसको चाक्सनी के नाम से कॉमन भाषा में उपयोग करते हैं, और आयुर्वेद, यूनानी, होम्योपैथी सभी कम्प्लीमेंट्री सिस्टम में इसका औषधीय गुणों के लिए उपयोग में आता है। यूनानी सिस्टम ऑफ मेडिसिन में इसको हम मस्सी के नाम से आइडेंटिफाई करते हैं। मस्सी कह के इसको पुकारा गया है। मित्रों, एकेंथेसी कुल का ये प्लांट है। कई प्रकार से हम इसको उपयोग में लाते हैं। लीवर को डिटॉक्सिफाई करने के लिए, लीवर की समस्याओं को दूर करने के लिए इसको हम उपयोग में लाते हैं। लीवर को रिजुमिनेट करने का ये कार्य करता है। लीवर से जुड़ी हुई कई प्रकार की समस्याओं को ठीक करने का कार्य करता है। हेपेटाइटिस की समस्या को भी ठीक करने में विशेष सहायक होता है। मित्रों, लीवर की अगर फंक्शनिंग प्रॉपर हो जाती है तो ब्लड के अंदर लिपिड प्रोफाइल को मेंटेन करने का कार्य करता है, रेगुलेट करने का कार्य करता है। आप देखेंगे कि लिपिड का जो प्रोफाइल है ब्लड के अंदर जब बढ़ता है, जब हमारा लीवर डिसफंक्शन शो करता है। लीवर की अगर फंक्शनिंग अच्छी हो जाए तो लिपिड प्रोफाइल हमारा रेगुलेट रहता है, बैड कोलेस्ट्रॉल नहीं बढ़ता है। तो इसका उपयोग आप ब्लड के लिपिड प्रोफाइल को मेंटेन रखने के लिए भी कर सकते हैं, ब्लड के प्यूरिफिकेशन के लिए कर सकते हैं, डायबिटीज़ को रेगुलेट रखते हुए कई प्रकार के हार्मोनल डिसबैलेंस को ठीक करने के लिए आप इसको उपयोग में ला सकते हैं। साथियों, अगर हमारा लीवर अच्छा है तो लिपिड प्रोफाइल अच्छा रहता है, ब्लड ग्लूकोज रेगुलेट रहता है, और अगर ये सब रेगुलेट रहते हैं तो हमें अच्छी नींद आती है, और इंसोम्निया की भी समस्या ये ठीक करने का कार्य करता है। न्यूरो डिजनरेटिव डिसऑर्डर्स में ख़ास तौर से मैं कहूँ डिमेंशिया, जिसमें मेमोरी लॉस हो जाती है, उसको भी ये ठीक करने का कार्य करता है। आर्थराइटिस की समस्या, उसको भी लीवर के माध्यम से ठीक करने का कार्य करता है। पित्त से जुड़ी हुई समस्याओं के समाधान के लिए आप इसके पत्र का जूस बनाकर सेवन कर सकते हैं। औषधीय गुणों की अगर मैं बात करूं तो पूरे प्लांट को आप सुखाकर पाउडर बनाकर रख सकते हैं। आवश्यकता अनुसार वर्ष में कभी भी अगर आपको इस प्रकार की समस्याएं हैं तो आप इसको उपयोग में ला सकते हैं। आप अच्छे से इस प्लांट को पहचान लीजिए। एकेंथेसी कुल का ये प्लांट है। पेट के अंदर कीड़े हैं तो आप इसका काढ़ा बनाकर सेवन कीजिए, पेट के अंदर के कीड़े बाहर निकल जाते हैं। कोल्ड की समस्या है या आपको कफ कोल्ड के कारण हेडेक हो रहा है, सर में दर्द हो रहा है, तो आप इसके पत्र और ये ट्विग आप पानी में उबालिए और उनके वेपर्स को आप इनहेल कीजिए, उनके वेपर्स को आप लीजिए। इनके वेपर्स के माध्यम से होने वाला हेडेक ठीक हो जाता है। सांस लेने में समस्या आ रही है वो भी ठीक हो जाती है। कफ लंग्स के बाहर निकल जाता है, और जब वो वेपर्स अंदर जाते हैं तो डीप आपके एल्यूलाई के अंदर अगर कोई बैक्टीरियल इन्फेक्शन है, जैसे मैं कहूँ अगर टीबी का भी इन्फेक्शन है, तो वो भी ठीक हो जाता है। धीरे धीरे टीबी की समस्या भी ठीक हो जाती है। कार्डियक प्रॉब्लम्स को ठीक करने के लिए पूरे प्लांट का काढ़ा बनाकर आप सेवन कर सकते हैं। हार्ट से संबंधित, हार्ट से जुड़ी हुई जो समस्याएं हैं वो भी ठीक हो जाती हैं। अगर मोच की समस्या है या स्वेलिंग हो गई है, मोच इन्फ्लामेशन या कार्टिलेज ब्रेक हो गया है, हड्डी टूट गई है, उसके कारण अगर बुखार हो रहा है तो आप इसके
पूरे प्लांट का काढ़ा बनाकर सेवन कीजिए और इसके पत्र का पेस्ट बनाकर ड्रेसिंग कर दीजिए। हीलिंग फास्ट करते हुए कार्टिलेज को जोड़ने का कार्य करता है, मूंछ को ठीक करने का कार्य करता है, हड्डी को जोड़ने का कार्य करता है। इसके अलावा मित्रों, अगर एंजाइटी बढ़ गई है, तनाव बढ़ गया है, नींद ना आने की समस्या अगर हो गई है, तो नेचुरल नींद लाने के लिए विशेष उपयोगी है। हमारे सेंट्रल नर्वस सिस्टम पे कार्य करते हुए नेचुरल साउंड स्लीप आपको दिलाने का कार्य करता है। आँखों में रेडनेस है, कंजंक्टिवाइटिस की समस्या है, तो इसके बने हुए काढ़े में आप कॉटन स्वैब को डिप करके आँखों को बंद करके लगाइए। कंजंक्टिवाइटिस की समस्या ठीक हो जाती है। कानों में अगर दर्द है तो इसके पत्र का जूस निकालकर 1 से 2 ड्रॉप कानों में डालिए, कानों का दर्द ठीक हो जाता है। मित्रों, मैं समझ सकता हूँ आज आपको इस प्लांट को पहचानने में, आइडेंटिफिकेशन में प्रॉब्लम हो रही होगी, क्योंकि मौसम अभी ख़राब है और तेज़ हवाएं चल रही हैं। इस समय इस प्लांट की शूट करने में हमें जो समस्या आ रही है वो आपको भी इसको आइडेंटिफाई करने में ज़रूर आ रही होगी। तो मैं समझता हूँ कि आप अगर आइडेंटिफिकेशन से संबंधित भी अगर समस्याएं आपको अगर आती हैं तो आप हमें अलग से फ़ोटो को सेंड कर सकते हैं। हम आइडेंटिफिकेशन में भी आपकी हेल्प कर देंगे, आपको परेशान होने की आवश्यकता नहीं है। तो मित्रों, आप इस प्लांट को किस प्रकार से उपयोग में ला सकते हैं विधिवत आज आपने जान लिया है, और इसके अच्छे योग आप कई प्रकार की बीमारियों के लिए उपयोग में ला सकते हैं। समय सीमा को ध्यान में रखते हुए सभी औषधीय गुणों को चर्चा में लाना बेहद मुश्किल है। ये जो जानकारी अगर आपको पसंद आए तो आप इसको साझा कीजिए, अन्य लोगों तक इसको पहुंचाइए। आपके अच्छे स्वास्थ्य की मंगल कामना के साथ हम फिर एक नए प्लांट की चर्चा करेंगे। आपकी समस्या के समाधान के लिए नित्य जो नए प्लांट की हम चर्चा करते हैं वो आपके होलिस्टिक हेल्थ के कंजर्वेशन में विशेष भूमिका निभाएगी, ऐसी हमें पूरी आशा है। आप सभी का धन्यवाद, प्रणाम, नमस्कार।